آج کے شاندار اور مبارک دن سے بال کے روبرو تم سب ایک ہوئے اور سارے خداوندوں کے خدا کی شکل میں اس کی عبادت کرو اور عزیز رکھو پورے اعتقاد کے ساتھ زندگی اور موت کے مالک کی شکل میں. بادشاہ زندہ باد, بادشاہ بادشاہ زندہ باد, بادشاہ زندہ باد, زندہ باد, بادشاہ زندہ باد, زندہ باد, بادشاہ زندہ باد. پر لے جائیے اور اپنی ملکہ کا منصب عطا کیجیے. ملک اعظم کے لیے بہت سارے ولی عہد پیدا کرو. دیوتا بال بادشاہ کا کنبہ سلامت رہے. بادشاہ سلامت رہیں, بادشاہ سلامت رہیں, بادشاہ سلامت رہیں, ملک اعظم زندہ باد, ملک اعظم زندہ باد, ملک اعظم زندہ باد, ملک اعظم معظمہ زندہ باد, ملک اعظم زندہ باد, شہنشاہ اعظم زندہ باد, شہنشاہ اعظم زندہ باد, ملک اعظم معظمہ زندہ باد, ملک اعظم زندہ باد. میں اپنے عظیم خدا بال کی خدمت میں قربانی نظر کرنے جاؤں گا, اس کا شکر ادا کروں گا. اس نے ہمیں بارش کی رحمت سے نوازا ہے جس سے ہماری فصلوں کا فراوانی ملے گی, اور اس کا بھی شکر ادا کرنے جو ہمیں دشمن پہ فتح حاصل ہوئی. اب ہم امن کی زندگی کے مزے لوٹیں گے. ملک اعظم و بادشاہ سرفراز, دعا ہے کہ معبود کی بیٹیاں تمہارے نطفے کو پھیلانے میں تمہارا تعاون کریں بال کے اس قربان گاہ پہ. او معبود کی بیٹیاں, آؤ مل کر عظیم بال کے احترام میں جھوم اٹھیں.
ملکہ ایزبیل کی خواہش کا احترام کرتے ہوئے میں نے حکم دیا ہے بال کے سبھی قاضیوں اور نبیوں کے لیے مکانات کا بندوبست اور شاہی محل کے اندر یسیرت کا قیام. یہ اس لیے تاکہ ہم عظیم بال کی زیادہ سے زیادہ عبادت کر سکیں, ساتھ ہی ہمیشہ کرتے رہیں. ملک اعظم و بادشاہ سرفراز, بال کے 450 اور یسیرت کے کل ملا کر پورے 400 نبی ہیں. بہت خوب, دن اور رات کی عبادت کے لیے اتنا کافی ہے. بہت اچھے, ہم بخوشی شاہی فرمان کو عملی جامہ پہنائیں گے. سنو, شراب اپنا کام کرے گی اور عبادت مردہ دلوں کو اونگ سے آزاد کرے گی. بے شک ملک اعظم, یسیرت کے قربت بال کی شہوت کو یقیناً اجاگر کرے گی اور انشاءاللہ تعالی یسیرت ایک نئے خدا کو جنم دے گی. میرے مخصوص قاضی, تم کوئی معمولی قاضی نہیں ہو. معمولی قاضی نہیں, جشن کا آغاز ہو. کس نے مدعو کیا تمہیں ہمارے جشن میں؟ میں جانتی ہوں تم کون ہو. تم نبی ایلیا ہو. یہاں داخل ہونے کی جرات کیسے ہوئی؟ اپنی زندگی کا خوف نہیں آیا تمہیں؟ میرا آقا یعقوب کے بیٹوں کی زندگیوں کا مالک اللہ تعالیٰ, میں اس کا گواہ. آنے والے سالوں میں نہ تو اوس پڑے گی نہ ایک بوند میہ برسے گا اگر میں نہ کہوں گا. کیا سمجھتے ہو تم اپنے آپ کو؟ دیکھو, آنکھیں کھول کے ہر سمت دیکھو, اس کی شان و شوکت اور اس کی عظمت کو غور سے دیکھو, اور پھر اپنی حقیر شخصیت پر نظر ڈالو. ایلیا, تمہاری ہمت کیسے ہوئی یہاں آنے کی اور پھر مرد خدا بننے کا دعویٰ کرنے کی؟ یہ الفاظ نبی یعقوب کے معبود اللہ تعالیٰ کے ہیں, جس کے قہر کو تم نے تمہاری زوجہ نے ناپاک حرکتوں سے آتش دی. یہ دلیل بے ایمانی ہے. کیا تم نہیں جانتے جس کے ساتھ گستاخی کر رہے ہو تا حیات زندان میں دفنا کر دینے کا حکم دے سکتا ہے؟ چلے جاؤ, دفع ہو جاؤ میرے سامنے سے. تم نے ہماری ملکہ کی انا کو ٹھیس پہنچائی ہے. دیوتا اس گستاخی کو کبھی معاف نہیں کریں گے اور میں بھی تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی. سن رہے ہو ایلیا, میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی. میں بھی نہیں. کبھی معاف نہیں کروں گی تمہیں. میں بھی تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گا. کبھی نہیں. موسی, پھر ایلیا پر اللہ کا کلام نازل ہوا, اٹھ اور یہاں سے ہجرت کر, جا کر کریت کے نالے کے پاس پناہ لے, اسی نالے سے پانی پی, اور میں نے کووں کو حکم دیا ہے تیرے لیے کھانا مہیا کرنے کے لیے.
एक लंबा अरसा हुआ बारिश नहीं हुई, पेड़ पौधे मुरझाने लगे हैं। हम बाल के सामने अपनी सारी तदबीरें कर चुके हैं, लेकिन ला हासिल। मेरा हुक्म है कि बाल की दरगाह पर नजर उन्याज जारी रहे। अक्सर देवता हमारी इबादत से मुतमईन नहीं होते, पुरजोर कोशिश न करने पर उनका गुस्सा गजबनाक हो जाता है। इलिया का कुछ पता चला? नहीं इलिया। कहाँ गायब हो गया वो? मैं उसे ढूंढ कर ही रहूंगा, जान से मार दूंगा उसे। वो मंजर अच्छा नहीं होगा, सुनते हो तुम? बड़ा खतरनाक होगा वो मंजर। फिर इलिया ने अल्लाह की हिदायत पर मिनोअन अमल किया और क्रेत के नाले के पास रहने लगा। कौवे रोज सुबह और शाम उसके लिए गोश्त और रोटी लाते और वो नाले से पानी पीता था। सहमे हुए लोगों में चिमगोइयां होने लगी हैं। देवता का गुस्सा ठंडा नहीं होगा जब तक कीमती नजर और बड़ी कुर्बानियां नहीं दी जाएंगी। कुछ दिनों के बाद ही क्रेत का नाला भी सूख गया, क्योंकि बारिश का कहीं दूर दूर तक नामो निशान नहीं था। मैं खत्म हो गया। हम सब भूख और प्यास से मर जाएंगे। मैं और मेरा कुनबा पूरी तरह से मौसम पर मुनस्सर था। सल्तनत के सारे काजी लगातार इबादत कर रहे हैं। बादशाह के हुक्म से बड़ी बड़ी कुर्बानियां दी जा रही हैं। हाँ, हमें पानी चाहिए। अल्लाह ताला के अल्फाज इलिया पर फिर नाजिल हुए, उठ और सैदा के सारपत को जा, मैंने एक बेवा को हुक्म दिया है कि वो तेरी परवरिश करे। बराए करम मुझे रोटी का एक टुकड़ा दो। आपकी अल्लाह की हयात की कसम, मेरे पास रोटी नहीं है। मेरे पास जो भी है एक मटके में मुट्ठी भर आटा और कुप्पी में थोड़ा सा तेल है। मुश्किल से काफी है मेरे और मेरे बेटे के लिए मरने से पहले। तुम डरो मत, मेरे लिए रोटी की एक छोटी सी टिकिया बना कर ले आओ और बाद में अपने और अपने बेटे के लिए एक और बना लेना। अल्लाह ताला मुझसे कहता है, आटे का मटका कभी खाली नहीं होगा और न ही तेल की कुप्पी सूखेगी जब तक अल्लाह मेह नहीं बरसाएगा।
मैं तुम्हारे साथ आता हूँ अल्लाह का करम देखने के लिए। शुक्रिया मेरे बच्चे। ये तो मेरा फर्ज था। मेरी आका इलिया, हमारे घर में आटा तेल कितनी मुद्दत तक रहेगा बताइए ना? जब तक आसमान में मेह नहीं बरसेगा। बहुत दिन हो गए पानी तो नहीं बरसा। फिक्र मत करो मेरे बच्चे, आटा और तेल खत्म नहीं होगा अल्लाह ताला के मुझसे किए गए कलाम के मुताबिक। क्या तुमको अल्लाह पर यकीन है? हाँ मेरी आका इलिया, मुझे पूरा यकीन है। मेरे बच्चे पर अल्लाह के रहम की बारिश हो। लो ये लो। शुक्रिया। मेरे आका इलिया, बराए करम उठो मेरे आका। मेरा बेटा, मालूम नहीं उसे क्या हो गया है। मैं तुम्हारे साथ क्या सलूक करूं नबी इलिया? क्या तुम मेरे गुनाहों को फाश करने और मेरे बेटे की जान लेने आए हो? नेक बीबी, अपना बेटा मुझे दो। ओ मेरे आका अल्लाह, जिसे खुद मेरी परवरिश के लिए मुकर्रर किया था उस बेवा के दिल पर, क्यों अपना कहर नाजिल कर रहा है? उसके बेटे को मौत देकर अब मेरे अल्लाह इस बच्चे की जिंदगी इसे लौटा दे, इस बच्चे की जिंदगी इसे लौटा दे मेरे रब, मेरे माबूद, मेरे अल्लाह, मेरे रब, मेरे अल्लाह, मेरे अल्लाह। शुक्रिया मेरे माबूद, शुक्रिया अल्लाह तबारक व ताला, फकत तू ही है हम्द व सना के काबिल। तूने मेरी दुआ सुनी, तूने मेरी दुआ कबूल की, तूने मेरी दुआ सुन ली। तेरा शुक्र है अल्लाह, तेरा लाख लाख शुक्र है मेरे माबूद। आओ आओ मेरे बच्चे, आओ। देखो नेक बीबी, तुम्हारा बेटा जिंदा है। मेरा बेटा, ओ, मुझे यकीन हो गया, पूरा यकीन हो गया तुम अल्लाह के नबी हो और तुम्हारी जुबान से निकला हर लफ्ज अल्लाह की मानिंद हक है। ओ, आज मुझे जाना होगा, बादशाह अहब से मिलने वापस जाना होगा। मगर क्यों? अल्लाह ताला ने मुझे हुक्म दिया है, अल्लाह बहुत जल्द इतना मेह बरसाएगा कि ये जमीन फिर से जी उठेगी। अल्हम्दुलिल्लाह, वही है तारीफ के काबिल। अल्लाह ताला तुम्हारा ख्याल रखे। शुक्रिया इतने दिनों तक मेरा ख्याल रखा तुम दोनों ने। अल्लाह की मर्जी से अपना फर्ज अदा किया। काश मैंने अल्लाह के नबी का उस तरह एहतराम किया होता जैसा करना चाहिए था। तुमने पूरे एतकाद और सब्र और खुलूस के साथ मेरी खिदमत की है, मेरा अल्लाह तुम्हें इसकी जजा देगा। खुदारा, बराए करम हमें छोड़कर मत जाओ नबी इलिया। मुझे अल्लाह के हुक्म की तामील करनी है मेरे बच्चे। नहीं नहीं, नबी को जाने दो मेरे बेटे।
इसी में हमारी और सबकी फलाह बहबूद है। तुम एक अकलमंद औरत हो। अल्लाह आपके साथ हैं और मैं जानती हूँ कि मेह बरसेगा क्योंकि अल्लाह ने आपसे फरमाया है। इंशाल्लाह ऐसा ही होगा। क्या ये तुम हो आका इलिया? हाँ मैं इलिया ही हूँ। जाओ खबर दे दो बादशाह अहब को कि मैं आ गया हूँ। मैंने क्या गुनाह किया है कि तुम मुझे वापस अहब के सामने भेज रहे हो, वो भी ऐसी खबर के साथ? वो मुझे कत्ल कर देंगे। अहब ने तुम्हें खुद हर जगह तलाश किया, फिर तमाम लोगों को भेजा तुम्हारी तलाश में, जिन्होंने वापस आकर कहा कि हमें नहीं मिला वो। इसीलिए अगर मैं अब जाकर बादशाह को खबर दूंगा कि तुम यहाँ हो तो मुझे कत्ल कर देगा। उस हय्यु कय्यूम की कसम, मैं जिसके रूबरू खड़ा हूँ, मैं यहीं रुककर आज अहब का मुकाबला करूँगा। मुझे याद करो, जब इज़बेल ने अल्लाह के नबियों का कत्लेआम शुरू किया तो मैंने 100 नबियों को 2 गुफाओं में छुपा कर उनकी जान बचाई। इसलिए यहीं रुक कर मेरा इंतजार करो, मैं उसे लेकर आता हूँ। मैं तुम्हारी हिम्मत और बहादुरी से वाकिफ हूँ। जाओ, मैं यहीं इंतजार करता हूं। तुम मेरे इस मुल्क के दुश्मन हो। कहीं ऐसा तो नहीं कि तुम्हारी ही वजह से मेरी तमाम रियाया पर भारी मुसीबतें टूटी और तुम बरसों के लिए गायब हो गए। तुम तुम्हारे बाप के कुनबे ने रियाया पर जुल्म ढाया है और अल्लाह के अहकाम को फरामोश कर दिया है और एक बुत बाल के सजदे कर रहे हो। इलिया, खैर छोड़ो, तुम यहां वापस क्यों आए? तुम क्या चाहते हो? मैं चाहता हूं कि तुम सारी रियाया को कोहे करमल पर इकट्ठा करो और अपने पत्थर के माबूद बाल के 450 नबियों को बुलाओ और साथ ही बुलाओ 400 यसीरत के नबियों को भी, जो इज़बेल के दस्तरखान पर दावतें उड़ाते हैं। ये लोगों को इकट्ठा करने का मकसद क्या है? तुम सब देखोगे और समझ जाओगे। मैं तुमसे पहले कोहे करमल पहुंच जाऊंगा और सारी रियाया मुझे वहां देखेगी। अबैदिया को आजाद करना मत भूलना। कब तक तुम लोग दो ख्यालों के बीच उलझे रहोगे? अगर अल्लाह खुदावंद है उसकी इबादत करो, अगर बाल है तो उसका सजदा करो। दो बैल यहां ले आओ। पहले बाल के नबियों को एक बैल मुंतखिब करने दो, उसे जबह करो और लकड़ी के ढेर पर रखो बगैर आग जलाए, और मैं दूसरा बैल अल्लाह की नजर करूंगा बगैर आग जलाए। अब बाल के नबियों को अपने माबूदों को पुकारने दो और मैं अपने रब अल्लाह को पुकारूंगा, जिसका रब चढ़ावे पर आग बरसाकर जवाब देगा।
وہی ساری کائنات کا حقیقی معبود ہے۔ تمہارا کھیل ختم ہوا ایلیا۔ میرے قریب آؤ۔ اپنے چار مٹکے پانی سے بھر لو اور انہیں ذبیحہ اور لکڑی کے تودے پر چھڑکو۔ ابراہیم، یعقوب اور اسحاق کے رب، آج اس دنیا کو جان لینے دو کہ تم ہی کائنات کے حقیقی رب ہو اور میں تمہارا خادم، جو کچھ بھی میں نے کیا ہے تمہارے حکم سے کیا ہے۔ مجھ سے کلام کرو، مجھ سے کلام کرو یا اللہ، تاکہ ان لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ تو ہی رب العالمین اللہ ہے۔ پکڑ لو بال کے نبیوں کو، ان میں سے ایک بھی بچا جانے نہ پائے۔ انہیں سون کے نالے پر لے جاؤ اور قتل کر دو۔ جاؤ سامنے سمندر کو دیکھ کر آؤ۔ وہاں کچھ نہیں ہے میرے آقا۔ جاؤ اور دیکھو۔ کچھ بھی نہیں ہے میرے آقا۔ میں جانتا ہوں میرے بچے، جاؤ غور سے دیکھو۔ میرے آقا، ساتویں بار میں جا کر آیا ہوں۔ جانتا ہوں میرے بچے، جاؤ پھر سے دیکھ کر آؤ، جاؤ جاؤ پھر سے دیکھ کر آؤ، جاؤ۔ میرے آقا، آدمی کے ہاتھ جتنا چھوٹا بادل کا ٹکڑا سمندر کے باہر نکل رہا ہے۔ جاؤ اور اہب سے کہو اپنے رتھ پر سوار ہو کر نیچے اتر جائے، اس سے پہلے کہ طوفانی بارش اسے اپنی چپیٹ میں لے لے۔ پیارے شوہر، مجھے بتائیے یہ آسمان کیسے پھٹ پڑا؟ اس کرم کے لیے بال تعریف کا مستحق ہے۔ اپنے نتیجے اخذ مت کرو، جو تم سوچ رہے ہو ایسا کچھ نہیں ہے۔ آپ کا لہجہ مجھ پر ناگوار گزرا لیجیے۔ حادثہ، شدید قسم کا حادثہ۔ حادثہ؟ کیسا حادثہ؟
बोलिए, मुझे बताइए क्या हुआ। बहल के सारे नबी मारे गए, मुर्दा हो गए सब। ये कैसे हुआ, कैसे हुआ? एलिया ने शर्त जीत ली जो एलिया और बाल के नबियों के बीच लगी थी। इब्राहिम, याकूब और इसहाक के रब अल्लाह ने एलिया की दुआ कबूल कर ली। आसमान से शोले लपके जमीन पर और एलिया के चढ़ावे को सबके सामने राख कर डाला। और दूसरी तरफ बाल ऐसा ना कर सका। तुमने उस कत्लेआम को रोका क्यों नहीं, कुछ क्यों नहीं किया? कुछ नहीं, बाल ने कुछ भी नहीं किया। क्यों? मेरे नबियों को क्यों कत्ल किया गया आखिर, क्यों? क्योंकि एलिया ने हुक्म दिया कि उन्हें पकड़कर भेड़ बकरियों की तरह काट दिया जाए। और तुम बादशाह अहब कहां थे, क्या कर रहे थे, क्यों नहीं रोका तुमने यह खुरेज कत्लेआम, क्यों नहीं रोका? मैं? सब चीख चीख कर कह रहे थे कि एलिया का रब ही अल्लाह है, एलिया का रब ही अल्लाह है, एलिया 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 का रब ही अल्लाह है। सारी रियाया एलिया की तरफ चली गई और वही कर रही थी जो एलिया उनसे कह रहा था। जब बाल कुछ ना कर सका तो मैं क्या करता? मेरे देवता मुझे एक अजियतनाक मौत दें अगर मैं कल इस वक्त तक इलिया को कत्ल न कर दूं। जाओ, उठो, जाओ, आगाह कर दो उसे इस बात से। जाओ, इंतजार किस बात का? जाओ, जाओ। बस हमारा साथ यहीं तक था। आगे भी साथ आ सकता हूं मैं? नहीं नहीं, मैं आपका इंतजार करूंगा। काफी देर हो सकती है मुझे। फी अमानिल्लाह, अलविदा। जानते हो अल्लाह मुझसे कलाम करता है, वही है जो मुझे रास्ता दिखाता है। या अल्लाह, मुझे जिंदगी से आजाद कर दे क्योंकि मैं अपने आबाओ अजदाद से बेहतर नहीं हूं। उठो और खाओ क्योंकि आगे काफी बड़ा मुश्किल सफर है।
उस बाघ को मायूस नजरों से क्यों देख रहे हो? मैं उसे अपने बागात में शामिल करना चाहता हूँ, लेकिन नाबूद उसे बेचने से इनकार करता है। कहता है उसके बाप दादा से उसे विरसे में मिला है। हो सकता है ज्यादा का लालच हो उसे, जो मांगे दे दो ना। नहीं, वो उसे अकीदत के साथ देखता है और समझता है कि विरसे की जायदाद बेचना अल्लाह के साथ बदसलूकी होगी। ये अल्लाह से बदसलूकी होगी? क्या नाबूद अल्लाह की इबादत करता है? फिक्र मत करो प्यारे, मामला तुम्हारी मर्जी के मुताबिक अच्छी तरह सुलझा दूंगी। ऐश करो, मैं तुम्हें नाबूद का बाग अता करूंगी। कैसे? सोचो मत, सिर्फ मुझे थोड़ी मोहलत दो, थोड़ा सा वक्त दो। क्या कर रही हो तुम? क्या कर रही हूं मैं? तुम्हारे लिए बाग का बंदोबस्त। मेरे लिए बाग का बंदोबस्त? कैसे? मैं शहर के बुजुर्गों की एक मजलिस बुला रही हूं। बुजुर्गों की इस मजलिस का मकसद क्या है? तुम क्या सोच रहे हो? नाबूद के खिलाफ साजिश। बिल्कुल सही। लेकिन वो एक अच्छा शहरी है। अच्छा शहरी? लेकिन उसने आपको बाग बेचने से इनकार किया। हाँ, ये सच है, उसने मुझे इनकार किया था। मैंने सब तैयार कर दिया है मेरे प्यारे। दो झूठे गवाह भी नाबूद के खिलाफ तैयार, और मेरे शहरी बुजुर्ग दोस्तों का फैसला भी, नाबूद को संसार किया जाएगा। वाह, क्या ही अच्छी साजिश। क्यों, क्या ख्याल है? नबी इलिया कोहे होरीब के गार में थे जब अल्लाह ताला ने उनसे कलाम किया। तू यहां क्या कर रहा है? मेरा दिल गैरत से भर गया है अल्लाह ताला। याकूब के बेटों ने तेरे अहद को तर्क कर दिया, तेरे मजबा को तोड़ फोड़ डाला और तेरे नबियों को तलवार से कत्ल कर डाला। अकेला मैं बच गया हूं, मुझे भी कत्ल करने के दर पे हैं। चलो बाहर निकलो और मेरे रूबरू खड़े हो जाओ। तभी एक तुंद आंधी आई जिसने पहाड़ों को चीर डाला, चट्टानों को रेजा रेजा कर दिया, लेकिन अल्लाह उसमें नहीं था। तेज आंधी के बाद एक जलजला आया, लेकिन अल्लाह जलजले में नहीं था। जलजले के बाद शिद्दत की आग भड़की, लेकिन अल्लाह आग में भी नहीं था। और आग के बाद एक दबी हुई आवाज आई, जिस रास्ते आया है उसी रास्ते वापस जा और इलीशा पर अपनी चादर डाल, जो साफित का बेटा है और तेरी जगह नबी होगा। इसराइल में मेरे 7,000 बंदे महफूज हैं, उन्होंने बल के सामने घुटने नहीं टेके, ना ही उन्होंने उसके नापाक मुंह को चूमा है। मुझे अपने वालदेन को अलविदा कहने दे, फिर मैं आपके साथ चलूंगा। लौट जा, मैंने तेरे साथ किया क्या है? अब्बा, अम्मा, नबी इलिया ने मुझ पर अपनी चादर डाली है, मैं उनके पीछे जा रहा हूँ। अल्लाह के हुक्म से उन्होंने याकूब के सभी बेटों पर मुझे नबी मुकर्रर किया। जाओ मेरे बेटे, अल्लाह तुम्हारी जिंदगी का हमेशा मुहाफिज रहे। जाओ।
दोनों गवाहों ने जो कहा क्या तुमने सुना? हाँ मैंने सुना, लेकिन अल्लाह की हयात की कसम मैंने कोई कुफ्र नहीं किया। दो गवाह, दो दो। मैं बेकसूर हूँ, किसी की शान में गुस्ताखी नहीं की। नहीं, तूने खुदा बाल के बारे में कुफ्र बका है। कानून की रोह से तुम हो कसूरवार। मैं बेगुनाह हूँ, ये दोनों सच नहीं बोल रहे। बादशाह की शान में गुस्ताखी और खुदा बाल के हक में कुफ्र बकने के जुर्म में तुम्हें सजा मिलेगी। नहीं, मैं बेकसूर हूँ। तुम झूठे हो, झूठे हो तुम। क्या तुम कल बाल के घर जाकर परस्तिश करना चाहोगे? क्या वहाँ कुछ नई लड़कियाँ आई हैं? बाल मंदिर के खिदमत के बहाने मैं कुछ किसान लड़कियाँ खींच सकती हूँ। फिर तो मुमकिन है। तुम्हारी ख्वाहिश की तकमील में ही मेरी खुशी है। क्या एक खुशखबरी है, नाबूद की मौत हुई। मौत? तुम्हारे लिए एक तोहफा। वो अपनी जिद पर अड़ा रहा, मेरी बात नहीं मानी। मैं जानती थी तुम्हें खुशी होगी। इसे मेरे पास रहने दो। क्यों नहीं, जरूर आओ, इधर आओ, लो संभालो। तुम्हें यहीं मेरा साथ छोड़ना पड़ेगा। लेकिन क्यों मेरा आका? अहद बादशाह को लेकर अल्लाह ताला ने फिर एक बार मुझसे कलाम किया है। अब उसने क्या किया है? एक बेकसूर को कत्ल करवाकर उसकी मिल्कियत पर कब्जा कर लिया। अल्लाह ने मुझे उससे बात करने के लिए कहा है कि क्या तुमने कत्ल करवाया और मिल्कियत पर कब्जा किया। और अल्लाह ने मुझे उसे ये भी बताने को कहा है कि जिस जगह कुत्तों ने नाबूद का खून चाटा उसी जगह कुत्ते तुम्हारा भी खून चाटेंगे। आका आप महफूज तो रहेंगे ना? वो जो नबी की हैसियत से जीता है, नबी की हैसियत से मरने को भी तैयार रहता है। मेरा सब कुछ अल्लाह के हाथ में है। मैं यहीं रुकता हूँ। अल्लाह हाफिज मेरा आका। अल्लाह हाफिज मेरे बच्चे। इंशाअल्लाह हम फिर मिलेंगे। इंशाअल्लाह। उसे अपने कुनबे के बारे में सोचना चाहिए था अपनी मिल्कियत मेरे हाथ बेचने के इनकार से पहले। बादशाह अहब, ये तुमने क्या किया? नाबूद कहाँ है? उसका बाग तो यही है। तो तुम मुझ तक पहुंच ही गए मेरे दुश्मन। बेशक तुम हमेशा मेरी पहुंच में थे, क्योंकि तुमने अल्लाह ताला की निगाह में गुनाह किया है। नाबूद, अल्लाह ताला फरमाता है, मैं तुम्हारे ऊपर अजाब नाजिल करूंगा, तुम्हारी नस्लों का सफाया कर दूंगा और इसराइल में इस बैल के जिस्म को कुत्ते नोच खाएंगे। मलिका के लिए ऐसे अल्फाज उगलने की तुमने जरूरत कैसे की? अगर उसने ये अल्फाज सुन लिए जो तुमने इन दो गवाहों के सामने बके, तो वो तुम्हारे टुकड़े टुकड़े कर देगी। तुमने पूजा की है इरामियों के बुतों और बाल की, जिन्हें अल्लाह ने याकूब की सरजमीन इसराइल से निकाल फेंका था। तुम एक बेशरम गलीज इंसान बन गए हो, एक चलता फिरता मकबरा। मैंने अल्लाह की निगाह में एक बहुत बड़ा गुनाह किया है, मुझसे दूर चले जाओ।
इलिया ने इसको पागल बना दिया है। क्या तुम्हें अंदाजा है क्या हो रहा है? आप तुम बादशाह हो, अपनी खोई हुई शान शौकत वापस हासिल कर सकते हो। मैं हंगामी हालात और बाल के गाजियों में इंतजार बपा कर दूंगी। नकारों की आवाज तुम्हारे जहन को फिर से ताजा दम कर देगी। तुम्हारे दिल को शगुफ्तगी बख्शेंगे पूजा की रस्म अदा करते, थिरकते लहराते जवान जिस्म। अब कोई बाल नहीं, कोई बदकारी नहीं। खादिम, खाना खाया क्या इसने? नहीं मलिका, खाने से इनकार कर दिया। छोड़ दो, भूख वो काम कर दिखाएगी जो हम नहीं कर सकते। अल्लाह से आला कौन हो सकता है? इलिया ने अपनी सच्चाई से मुझे मग़लूब किया, मुझे मेरी असली शक्ल से रोशनास करा। कुछ समझ में नहीं आ रहा है आका। इलिया ने नाबूत के साथ की गई नाइंसाफी पर मुझे फटकार लगाई। नाबूद, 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 नाबूद बेकसूर था, नाबूद मासूम था। उस पर फैसला है, एक फरेब था, झूठ था, जुर्म था। मुझे अहब से जाकर मिलना चाहिए। अब उसने क्या किया है मेरे आका? जिंदगी में पहली बार उसने हक के सामने अपना सर झुकाया है, और क्योंकि वो सच्चे दिल से सरनिगूं हुआ है, अल्लाह उसकी बादशाहत में उस पर कोई बड़ा अजाब नाजिल नहीं करेगा। लेकिन उसकी हुकूमत ज्यादा दिन नहीं रहेगी। और इज़बेल, उसका क्या? इज़बेल बादशाह के बगैर मलिका का वजूद बेमानी। अहब के राहे रास्त पर आने के बाद उसने 3 साल और हुकूमत की। 3rd साल में उसने यहूदा की सल्तनत के साथ समझौता करना चाहा, ताकि सीरिया के बादशाह आराम से जंग छेड़ सके। अहब ने बल के नबियों से मशविरा किया, जिन्होंने उसे फतेह का यकीन दिलाया। लेकिन अल्लाह का एक नबी जिसका नाम मिकाया था, उसने अकेले फरेबी नबियों और उनके झूठे दावों की तर्दीद की, और ये सच्चाई मंजरे आम पर लाया कि अहब जंग में मारा जाएगा। जिस जगह कुत्तों ने नाबूद का खून चाटा, उसी जगह कुत्ते तुम्हारा भी खून चाटेंगे अहब। इससे पहले कि अल्लाह मुझे उठा ले,
तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ? अपने से दुगनी हिम्मत और हौसले की दुआ दीजिए। काफी मुश्किल चीज मांग रहे हो। बस इतनी ही चाहत है मुझे। बगौर सुनो इलिशा, अगर तुम मुझे देख सको जब मैं उठाया जाऊं तो तुम्हारी दुआ कबूल होगी। आप जानते ही हैं कि आखिरी दम तक मैं आपके साथ रहूंगा। और मैं भी यही चाहता हूं कि मेरे आखिरी लम्हे तक तुम मेरे साथ रहो। अब्बा, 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 शाहिद रहो, मैं नबी इलिया को वापस भेजूंगा इससे पहले कि कयामत का सबसे बड़ा और डरावना दिन आए, जिसका मेरा वादा है। वो बाप के दिलों को अपने बेटों के जानिब रागिब करेगा और बेटों के दिलों को अपने बाप की जानिब। मुबादा मैं आऊं और जमीन को अपने अजाब से पारा पारा कर दूंगा।